Welcome to Daisy YouTube. देसी यूट्यूब की इस वीडियो में मैं आपको फ्लेक्सिबल लॉन्ग आर्म की अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा, जो कि मैंने पेटीएम से ख़रीदा है 70 रुपीज़ में और 40 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस है। तो इस तरह से ब्लैक कलर का है, बहुत अच्छी पैकिंग है। अभी थोड़ा ये जैम है थोड़ा, क्योंकि न्यू है, इसलिए बाद में अगर यूज़ टू हो जाएगा तो ये फ्लेक्सिबल भी हो जाएगा। तो ये बहुत यूज़ होता है। अगर आप नए यूट्यूबर हैं तो आप इससे अनबॉक्सिंग वीडियो भी बना सकते हैं अच्छी तरह से। तो इसी तरह से एक नए वीडियो के साथ आपको अनबॉक्सिंग करके बताइए। इसको आप यूट्यूब के लिए यूज़ कीजिए। ये बहुत ही 70 रुपीज़ में ट्राइपॉड जैसा है, आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं वीडियो शूटिंग के लिए, या आप अगर वीडियो कॉल करो उसके लिए भी, या अनबॉक्सिंग वीडियोस खास करके जैसे मैं बनाता हूँ इसी से बनाता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं और वीडियो ऐसे अपलोड कर सकूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।